अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो के अंदर आपको मैं सांस की तंगी का इलाज बताऊंगा। वीडियो सुनने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि हर नई आने वीडियो से आप इस्तेफादा हासिल कर सकें। अमल बहुत छोटा सा है। फजर की नमाज के बाद आपने रोज़ाना मुंह बंद करके नाक से सांस लेनी है। 13 मरतबा ये आपने अमल करना है। इसके करने से आपकी कई अमराज ख़त्म हो जाएंगी। दिल की धड़कन की देते हैं नॉर्मल हो जाएगी, ब्लड प्रेशर हाई ब्लड प्रेशर ठीक हो जाएगा और कई सांस के मुतल्लिक़ आपकी अमराज ख़त्म हो जाएंगी। अल्लाह हाफ़िज़।